मिस माया जी, आपको कोई दिल से याद किया है माया जी। कृपया करके अपना समय निकालिए और कॉल उठा लीजिए माया जी, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस माया, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस माया, आपके फ्रेंड लोग आपको बहुत ही देर से कॉल कर रही है, कृपया करके अपना कॉल उठा लीजिए वरना कॉल कट जाएगा। मिस माया, आपसे वो बहुत ही जरूरी बात कहने के लिए आपको बार बार कॉल कर रही है, कृपया करके अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस माया, प्लीज पिक अप द कॉल।